मन में कभी आपके ये सवाल आया है, हर एक ब्रांड स्पेशली रियलमी, शाओमी हमारे साथ खेल खेल रहा है, अब ऐसा क्यों? फोन लॉन्च करना अच्छा बात है, पर इतने जल्दी, इतने फ्रीक्वेंटली हर एक फोन का सक्सेसर लॉन्च होना ये आपके लिए भी सही नहीं है और हम सभी कस्टमर्स या कंज्यूमर्स के लिए भी सही नहीं है। रियलमी माना जाता है अच्छे स्मार्टफोन के लिए, रियलमी माना जाता है अच्छे स्पेक्स के लिए, हाँ जी, रियलमी माना जाता है अच्छे प्राइस के लिए। अब कंपटीशन के दौर में भाई आप कंपीट कर रहे हो एक दूसरे ब्रांड को और कंज्यूमर्स को बना रहे हो फुल। रियलमी बी कूल भाई, ऐसा मत करो, हमारे लिए ही आप हो क्योंकि जनता आपको प्यार करता। प्लीज इस तरह का घटिया काम मत कीजिए। मेगापिक्सल का दौर और अपग्रेडेशन के नाम पे भाई यहां पे गलत हो रहा है हम सभी के साथ। तो चलिए आज इस वीडियो में मैं आपको ऐसा ही कुछ इंफॉर्मेशन के बारे में बताऊंगा जहां पे हम सभी भाई गलत रास्ते में चल रहे हैं। तो चलुन करबो ना देरी, शुरू करी ताड़ाताड़ी। Xiaomi, अब ये तो आप जान चुके हो, Realme का कंपटीटर है डायरेक्ट Xiaomi और Xiaomi का कंपटीटर है डायरेक्ट Realme। अब ऐसा मैं नहीं कह रहा हूं कि भाई कंपटीशन अच्छा नहीं है, पर कंपटीशन करो पर डोंट बी ब्लाइंड। अब कहीं ना कहीं देखिए आपके साथ, मेरे साथ, हम सभी कंज्यूमर्स के साथ गलत हो रहा है और ये वीडियो को गलत तरीके से मत लीजिएगा। देखिए ये एक इंफॉर्मेटिव वीडियो है, मुझे लगा आपके साथ शेयर करना कर रहा हूं। देखिए सक्सेसर, इसका मतलब क्या होता है? आपको थोड़ा बहुत अपग्रेडेशन मिलना चाहिए और कहीं ना कहीं जो आपको मिल रहा था उससे थोड़ा सा ज्यादा मिलेगा, इसका ही सक्सेसर। अब Xiaomi को ही ले लो, Xiaomi के जो फोन आते थे, जो साल में एक बार, हर एक नोट सीरीज देख लो, चाहे वो Redmi Note 3 हो, उसका सक्सेसर Redmi Note 4 एक साल में आता था, पर अभी Xiaomi की तरफ से आपको एक साल में 2 या 3 फोन देखने को मिल रहा है। और Realme भाई ये तो हद कर दिया है, एक साल में क्या, एक महीने पे आपको 2, 3, 4 फोन मिल रहा है और हर एक महीने आपको नया नया फोन देखने को मिल जाएगा। और फोन के अपग्रेडेशन के नाम पे कुछ भी नहीं, सिर्फ कुछ जगहों में आपको इधर उधर करके ये पे फोन लॉन्च किया जा रहा है। इसका मतलब एक ही है, Realme Xiaomi को कंपीट करना चाहता है और Realme Xiaomi का जो यहां पे प्लेस है वो लेना चाहता है नंबर 1। भाई ऐसे नहीं कोई बनता है नंबर 1। अब Xiaomi भी सेम कर रहा है। भाई देखो, जब Realme का कोई फोन आ रहा है, Xiaomi का भी वही फोन आ रहा है। अब बहुत ही अच्छे तरीके से समझो। देखिए जितना ज्यादा फोन लॉन्च होगा हर एक ब्रांड के तरफ से, उतना ज्यादा प्रॉफिट ब्रांड को होगा। अब देखिए Xiaomi का बहुत सारे फोन आ रहा है और प्रॉफिट किसको होगा? Xiaomi को। Realme का बहुत सारा फोन एक ही महीने पे या 2 महीने पे लॉन्च हो रहा है, जैसे Realme 3, Realme 3 Pro, Realme 5, Realme 5 Pro, Realme X, Realme XT और Realme Q सीरीज भी आ रहा है। आप सोचिए हर एक फोन हर एक महीने पे लॉन्च हो रहा है। आपको कंफ्यूज, सही में आप यहां पे बोलो, ऑनेस्टली बोलो, आप कंफ्यूज नहीं हो? आपको कंफ्यूजन आपके मन में क्रिएट नहीं हो रहा है? हो रहा है, सही में हो रहा है। देखो जिसके पास 15 से 16,000 रुपीज है वो तो भाई कंफ्यूज हो चुका है। अब देखिए जो बंदा सोच रहा था Realme 3 Pro लूंगा, अब वो सोच रहा है नहीं नहीं मैं Realme 5 Pro लूंगा। अब जो बंदा सोच रहा है Realme 5 Pro लूंगा, वो बंदा सोच रहा है नहीं नहीं Realme X लूंगा। अब जो बंदा Realme X लेने का सोच रहा है, वो बंदा सोच रहा है मैं Realme XT लूंगा। भाई गजब का यहां पे कुछ सीन चल रहा है। अब देखिए हर एक फोन में आपको बहुत अपग्रेडेशन नहीं मिलेगा। अब देखिए Realme 3 Pro से Realme 5 Pro क्या किया गया? वही तो पॉलीकार्बोनेट। हाँ, बैटरी थोड़ा सा अच्छा दिया गया है और यहां पे आपको क्वाड कैमरास का खेल दिखाया गया है। क्वाड कैमरास, आपको 4 कैमरा मिलेगा। आप सही में बताओ, 4 कैमरा हमारे दैनंदिन जीवन पे लगता है क्या? अरे भाई अच्छा सा सेंसर दो, हमें चाहिए अच्छा सा एक पिक्चर क्वालिटी, हमें चाहिए इमेज प्रोसेसिंग अच्छा, हमें चाहिए यहां पे पोस्ट प्रोसेसिंग अच्छा। अब मेगापिक्सल का खेल,
अब Realme 3 Pro में 16 मेगापिक्सल, Realme 5 Pro में 48 मेगापिक्सल, Realme X में 48 मेगापिक्सल, Realme XT में 64 मेगापिक्सल और यहां पे क्वाड कैमरास का खेल। अब देखो क्वाड कैमरास में भी आपको यूजलेस सेंसर मिलता है। आप ही कहो ना, जो मैक्रो लेंस दिया गया है 2 मेगापिक्सल का, वो क्या सही है? आप इससे क्या अच्छा पिक्चर ले सकते हो? वो भी आप फोकस नहीं कर सकते हो और जब जूम करोगे भाई जूम नहीं कर पाओगे। अब देखो यहां पे 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर, आप ही कहो ऑनर के फोन में आता है 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर। अब 2 मेगापिक्सल के डेप्थ सेंसर से आपको बढ़िया सा क्वालिटी मिलेगा? नहीं। अब जो बंदा दे रहा है 5 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर, उससे अच्छा बढ़िया क्लैरिटी आपको मिलेगा। अरे Realme 3 Pro में आपको 5 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर मिलता है। अब देखो आपको Realme जो X में आपको मिलता है 5 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर। अब XT में जाके हो गया 2 मेगापिक्सल, Realme 5 Pro में हो गया 2 मेगापिक्सल और Realme XT और Realme X का अगर आप यहां पे कंपैरिजन करोगे तो यहां पे आपको थोड़ा चेंजेस मिलेगा। 710 712 क्वालकॉम स्नैपड्रैगन का आपको वहां पे डेडिकेटेड माइक्रो एसडी कार्ड स्लॉट मिलेगा Realme XT में और यहां पे आपको पीछे में ग्लास मिल जाएगा। बैटरी थोड़ा सा अच्छा मिल जाएगा क्योंकि Realme X में मिला था 3765 mAh का। तो यही चेंजेस आपको मिलेगा। अब देखिए Realme 3 Pro में 25 मेगापिक्सल, Realme X में, Realme 5 Pro में 16 मेगापिक्सल। अब आप ही कहो ये क्या अपग्रेडेशन है? अब आपको याद है Xiaomi की तरफ से जब Mi A2 लॉन्च हुआ था, लॉन्च से पहले ही इस फोन का अनबॉक्सिंग आ गया था हर एक चैनल पे। क्यों? बिकॉज ऑफ कंपटीशन। कहीं ना कहीं Xiaomi डर रहा था Realme से। अभी Realme भी सेम, क्योंकि आप जानते हो Redmi के तरफ से बहुत जल्द लॉन्च होने वाला है भारत में Redmi Note 8 और Redmi Note 8 Pro। अभी Realme ने क्या किया? एक ही स्ट्रैटेजी जो Xiaomi ने किया था। Realme ने XT का अनबॉक्सिंग हर एक चैनल पे कर दिया। क्यों? वो भी भाई यहां पे डर गया है। Realme से मेरा एक छोटा सा गुजारिश है, देखिए आप हर एक महीना नया नया फोन लॉन्च कर रहे हैं और कंफ्यूज कर रहे हैं हर एक कस्टमर्स को। ऐसा मत कीजिए। आपको क्या करना चाहिए? अच्छी चीजों में आप भाई ध्यान दीजिए। आपका सर्विसिंग, आपका सर्विस सेंटर हर एक जगह में अवेलेबल नहीं है, वो कीजिए। आप देखो हर एक जगह में, हर एक सिटी में, हर एक गांव में Realme का सर्विस सेंटर नहीं है अवेलेबल। अगर Oppo के पास जाते हैं तो Oppo कहता है हमारे साथ Realme का रिश्ता अब नहीं रहा। आप ध्यान दीजिए। आपका कलर ओएस उतना ज्यादा भी अच्छा नहीं है, बहुत लैग करता है और कहीं ना कहीं ये बहुत हेवी भी है। भैया नया ओएस पे काम कीजिए और नया ओएस के साथ हर एक फोन को लॉन्च कीजिए। आपका कंपटीशन आपके पास रखो, इसका रिफ्लेक्शन हमें नहीं चाहिए। भाई हम कस्टमर है, हम ये कुछ नहीं जानते। आपका फोन आता है, हम खरीदते हैं, पर ऐसा खेल मत खेलिए कस्टमर्स के साथ, चाहे वो Xiaomi हो चाहे वो Realme हो। पर Xiaomi से ज्यादा Realme आप यहां पे हर एक महीना नया नया फोन लॉन्च कर रहे हो, Xiaomi नहीं कर रहा है। फोन लॉन्च करना गलत बात नहीं है, पर इतना फ्रीक्वेंटली मत कीजिए।